करता हूँ ऑन, एंड हमारा यहाँ पर कुछ इस टाइप का यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी कर रखा है, ये आप देख सकते हैं। तो अभी मैं जो मशीन स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ये मैंने स्टार्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं 1300 डिग्री सेल्सियस में चल रहा है, और यहाँ पर अभी देख सकते हैं हमारा पानी जो है खौलना स्टार्ट हो गया है। हमारा हीटिंग जो है बहुत ही प्रॉपरली तरीके से हो रहा है। तो हम 5 मिनट वेट करेंगे जब तक ये पानी सूख नहीं जाता, क्योंकि बहुत बार ऐसे होते हैं कि फ़ैन की कनेक्शन उल्टे हो जाने के कारण